अरे वहाँ बैठो यार, ऐसे क्यों बैठते हो तुम? ये क्या है? ये घसाई करने के लिए। अरे नहीं, ऐसे ही बैठो यार, आराम से बैठो। अरे सॉरी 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 सॉरी। अरे बाल बाल को ठीक करने के लिए मामा, बाल कितना अच्छा है मामा। छोड़ो, आने के बैठो यार। मुझे नहीं चाहिए। अरे मामा बैठो ना यार। ये क्या है? ये तो हमारा इसको घर वाला नहीं चाहिए आपको। अरे कुछ नहीं होगा मामा। अरे बैठो यार, फ्री में कर देते हैं। अरे छोड़ो तो, अरे फ्री में कर देते हैं। अरे बैठ यार, इतना बात मत कर। छोड़ो भाई। अरे अरे बैठ यार, इधर बैठ। हमारे देखिए हो भाई, इधर बैठ। तूने शेविंग करने आया था, मुझे मन में नहीं आया था। क्या कर रहे हो? अरे कुछ नहीं, मुझे शेविंग नहीं करना। छोड़ो, आज फ्री में कर देती हूँ। शेविंग नहीं चाहिए मुझे। बात करेगा तो देखा है यार, मार के दांत फेंक दूंगा। तू इधर से है, हम बिहारी आदमी है, बेंगलोर में आके दादागिरी करता है। तो ये मोबाइल जापान से भेजा है मेरा भाई ने। हाँ, हमारा भाई भी है। और मोची को तो गाड़ी भेज दिया। नहीं चाहिए। हाँ? ओह, बहुत मोची क्या है? ओ भाई। कैसे बैठना है।